हेलो अवार्ड्स हर साल मुझे लगता है कि मुंबई कर हो या देश में कोई भी क्षेत्र के लोग हो वो हमेशा देखते हैं, राह देखते हैं. और इस बार मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आई एम गिविंग इट टू द मोस्ट इम्प्रेसिव पॉलिटिशियन जो कि मुझे लगता है कि सुरेश प्रभु जी हैं. तो इट्स अ नाइस कैटेगरी टू गिव एन अवार्ड टू. Nobody can compete with Narendra Modi ji. वो तो बिल्कुल स्पष्ट है उनके स्टाइल में, उनके करिश्मा में, उनके करतूत में. तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो भी पीछे आए वो फीके ही पड़ते हैं, लेकिन सुरेश प्रभु जी इज़ अ गुड चॉइस. सारी ऑलवेज. अब एक्चुअली मैं बहुत एक्साइटेड, बहुत हमेशा ये हेलो जो फेम अवार्ड्स होते हैं बहुत एक्साइटिंग होते हैं और हमेशा बहुत एक्साइटिंग टर्नआउट होती है. हर फील्ड से लोग को ऑनर किया जाता है. आई थिंक फ्रॉम द फील्ड ऑफ फैशन, इंडस्ट्री, फिल्म, म्यूज़िक, आई थिंक तो बहुत ही एक्साइटिंग प्लेटफॉर्म है और हमेशा लगातार उनकी हमेशा बहुत ही इंटरेस्टिंग इवेंट रहती है. तो आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी हियर टुनाइट. What I'm sorry? Tell us something about the attire you're wearing. What attire am I wearing? I'm wearing Dolce & Gabbana and I'm styled with my stylist Nikita. Okay. So whenever you read a magazine, so what is that first column you read the most? What is the first what? Column. Or any. First column? Who reads anywhere newspapers? We're only online whole day. I read what everybody wore to which event. That is what I do. Then, thank you. Advice. क्या? ओके, हाँ, थैंक यू. अटायर के बारे में आज थोड़ा ड्रामेटिक लुक किया है. मैं लाइक आई हैव गॉन फॉर द मोर ड्रामेटिक साइड. आई एम वेयरिंग डॉली जे एंड वेरी एक्साइटेड टू बी हियर फॉर द हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स. आई थिंक हेलो जो है बहुत ही अच्छा ब्लेंड है बॉलीवुड और फैशन का. तो बॉलीवुड के बारे में उनकी अपडेट्स और फैशन के बारे में जो मिक्स अमैलगमेशन होता है वो बेस्ट है उनका. फेम के बिजनेस में हूँ मैं तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है. और हर एक्ट्रेस या एक्टर चाहती है कि उनका जो नाम है जो हॉल ऑफ फेम में हो. सो इट्स गुड दैट देयर इज एन अवार्ड लाइक दैट. एक्चुअली हमने आपकी साउथ फिल्म देखी थी. हाँ जी, बहुत ही अच्छी. उसके अलावा अब हम और क्या कुछ नेक्स्ट देखने वाले हैं? हाँ, मैंने और दो फिल्म साइन किए NTR जूनियर के साथ और महेश बाबू के साथ. और एक फिल्म साइन किया है उधर और उनकी उसके बारे में अनाउंसमेंट होगी सून. बहुत थैंक यू. जी और अभी से लेकर जी कोई मतलब कहते हैं कि रणवीर सिंह क्या खाते हैं, तो कितनी एनर्जी लाते हैं? तो वो आज संडे है, 14 घंटा सो के आते हैं. आहा. हाँ, तो इट्स अ गुड डे यार. संडे अच्छा जा रहा है, मस्त सो के आया, खा के आया, रेस्ट करके आया, फ्रेश लग रहा हूँ कि नहीं? फ्रेश. तो हेलो अवार्ड्स, आई थिंक होपफुली मुझे I'll have a good evening. Hopefully, something to call home about. I don't know. Alauddin Khilji has been really, really appreciated. Much more than I had imagined. Aur awards ka silsila shuru ho gaya hai. So, I'm hoping for the best. Gully Boy ki shooting chal rahi hai, dhada dhad.
So after this function tonight, I'll be heading to shoot. It's a good time and I'm very, very happy. Hello. Yeah, fame is it's a wonderful thing, but it was never the one thing that I was attracted to. I was just in love with the craft of acting. I just want to be the best actor that I can possibly be. Money, fame, these things come along with it, and they're wonderful. They're very welcome. But that's not what drives me. But my sincere thanks to Hello for having me here tonight in the Hall of Fame Awards. I'm hoping for a memorable evening. Simba ke bare mein kya bolu main? Sangram Bhale Rao, police, aka Simba. Gully Boy ki shooting aadhe se zyada khatam ho gayi. After I wrap Gully Boy in April, May, I will immediately be diving into Simba. And I'm very, very excited to be working with Rohit sir for the first time on a feature film. It's a big one for me. I think lots of people, me more than anyone, is very, very excited about collaborating with Rohit sir, the king of masala films, and masala films which I love more than any other kind of film. So this is something I believe I was born to do, and I'm looking forward to it, feeling very blessed that I have the opportunity to work with the best filmmakers in the business, from Mr. Bhansali to Zoya Akhtar to Rohit sir to Kabir Khan. It's a very rich time for me as a creative person, getting to do loads and loads of different things, keeping myself stimulated and challenged, and I'm very excited about my upcoming slate. Thank you very much. Thank you. Gotta go. Yo. All right.
जी बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब यहाँ पे भी हेलो अवार्ड्स में भी आके बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, एंड क्योंकि जैसा आप बोल रहे हैं कि फिल्म को भी बहुत फेम मिल रहा है, रियली एक्साइटेड यार, जितना अच्छा रिस्पांस आया है, सब लोग तारीफ कर रहे हैं फिल्म के बारे में, और फिल्म सेकेंड हाईएस्ट ग्रॉसर बन गई इस साल की, तो वो बहुत बड़ी बात है सोनू के टीटू की स्वीटी के लिए भी एंड पूरी टीम के लिए, सो आई एम रियली एक्साइटेड, आई एम रियली हैप्पी। फेम यार, फेम मतलब आई थिंक फेम सबके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, काफ़ी जो आप काम कर रहे हैं बेसिकली वो आप उससे खुश ज़्यादा रहने चाहिए, पहली बात तो आई थिंक मेरा हमेशा से ये रहा है कि आई ऑलवेज वॉन्ट माई सेल्फ टू बी सैटिस्फाइड विद व्हाट आई एम डूइंग, एंड द काइंड ऑफ अगर आप एक्टिंग की बात करें तो मेरे को सेटिस्फैक्शन चाहिए पहले, और फिर उसके बाद वो फेम और नेम तो आई थिंक वो साइडलाइन मतलब छोटी चीज़ें हैं जो उसके साथ आती है पैकेज में, जब आपका काम अच्छा होता है, सो दैट्स व्हाट आई वांट यार, मैं फेम के पीछे नहीं भागता। ओके सर, ये साल की दो मूवी जो सबसे बड़ी थी, पहले जी पन्नावत और सेकंड मूवी आपकी है जी जी, एक मूवी के पीछे बहुत ही मेहनत होती है, जब मूवी इतनी सक्सेस होती है जी, अच्छे अच्छे कमेंट मिलते हैं, कैसा महसूस करते हैं? जी बहुत अच्छा महसूस करता हूँ, मतलब पद्मावत के बाद सोनू के टीटू की स्वीटी, और इस साल मतलब अगेन अगर आप प्रॉफिट वाइज भी बात करेंगे जो चीज़ें हैं वो बहुत बड़ी हैं, मतलब मार्जिन्स बहुत बड़े हैं, एंड आई एम रियली एक्साइटेड, जितने कमेंट्स आ रहे हैं लोग रिपीट वैल्यू है फिल्म की और बार बार देख रहे हैं फिल्म को, वो बहुत एक अच्छी बात है हमारी फिल्म के साथ। आई थिंक मेरे को ट्वीट्स आ रहे हैं जिसमें लोग 10-10 बार देख रहे हैं फिल्म को, 3-3 4-4 बार देख रहे हैं लोग, फोटोग्राफर्स हैं जिनने बोला है 7-7 बार देख लिया हमने, सो आई एम रियली हैप्पी यार, ऐसा फिल्म के साथ हो रहा है। ओके, तो के साथ नेक्स्ट देख सकते हैं पार्ट 3 तो हो जाए पहले पंचनामा 1, पंचनामा 2 और उसके बाद पंचनामा 3 जब होगी तो देखेंगे, अभी सोनू के टीटू की स्वीटी का अगर सीक्वल बनता है तो वो अलग बात है, बट या लव सर के साथ आप देखेंगे ज़रूर मुझे। जी कहाँ है आप? जी जी एक्चुअली कल सक्सेस पार्टी है, आप सब लोग आमंत्रित हैं सक्सेस पार्टी में, और क्योंकि मतलब सक्सेस आप लोगों की वजह से भी है तो सबके साथ भी मना रहे, तो हाँ मतलब सक्सेस पार्टी है, सब पार्टी करने वाले हैं कल रात को। 100 करोड़ की उम्मीद है? हाँ बिल्कुल है, वर्ल्ड वाइड ऑलमोस्ट होने वाला है 100 करोड़, और इंडिया में डोमेस्टिक भी ऐसी सब लोग बोल रहे हैं जो उसके हिसाब से, और जिस स्पीड से फिल्म जा रही है उससे लग रहा है कि 100 करोड़ कर सकती है फिल्म, और बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। कार्तिक, आपने अपने आप में भी काफ़ी वर्क किया है जी, संतुष्ट हैं आप? मतलब काफ़ी मतलब अपने बॉडी पे भी वर्क किया जी? जी बॉडी एकदम
इसलिए हमेशा बटन खुला रहता है. सिक्स पैक या एट पैक? छः ही है. आठ अगले पार्ट में. लेकिन बहुत बहुत मेहनत ऑब्वियसली मतलब लगती है जब आप एक फिल्म के लिए. इनफैक्ट सोनू के टिटू की स्वीटी में बहुत सारी देर वॉज अ थिन लाइन जहाँ पे मैं ब्रोमांस से ज़्यादा मतलब ऐसा ना लगे कि लवर हो, बिकॉज फिल्म का सेटअप वो था जिसमें हम दोस्ती को वैसे दिखा रहे थे, या फिर मैं नेगेटिव ना लगूँ क्योंकि इतना मैनिपुलेशंस कर रहा था सोनू टीटू की लाइफ में, तो उससे वो बहुत नेगेटिव भी हो सकता था. तो वो काफ़ी चीज़ें वर्कशॉप में हम लोगों ने क्लियर किया था और वर्क किया था उस पर. तो काफ़ी प्रेपरेशन काफ़ी सोनू के कैरेक्टर के लिए गई है. एंड आई एम ग्लैड यार, आई एम रियली सैटिस्फाइड विद व्हाट आई थिंक द काइंड ऑफ कमेंट्स, द काइंड ऑफ रिएक्शन फ्रॉम द इंडस्ट्री आई हैव बीन गेटिंग, इट्स फिनोमिनल. एट द सेम टाइम वी शुड बी स्टेट अवर सपोर्ट एंड प्रेयर्स फॉर इरफान आल्सो. इरफान जी, मुझे हाल ही में वो पता लगा एंड मतलब आई रियली फील कि वो हेल्दी स्टेट में जल्दी वापस आए एंड आई रियली रियली प्रे फॉर हिम एंड हिज फैमिली एक्चुअली. बिफोर यू लीव, व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल एंड व्हिच मेक्स हिम डिफरेंट पार्ट ऑफ हिज एक्टिंग एंड हिज पर्सोना? इरफान सर जी, आई थिंक ओवरऑल ही इज परफेक्ट. आई मीन ही इज परफेक्ट इन एवरीथिंग. आई मीन इन टर्म्स ऑफ एक्टिंग, इफ यू सी ही इज one of the top most rated actor in our country, and I really really pray for him and his family, and I really want to see him healthy. Thank you so very much. Thank see you tomorrow at 9 p.m. Thank you so much. Thank you. See you guys. Yeah, sir. Left us taraf, is taraf. Yes sir. Thank you. Hello. Hello everyone. I'm very happy to be here. It's for the first time when I'm here, and I'm sure it will be a beautiful and glamorous night. So that's it. I hope you'll enjoy it as well. Do you reach the status of fame now? Have you reached the status of the fame which you were looking for when you went? I was not looking for that. But I don't know, fame is when you're glamorous and you feel you're shining from within, right? So I think that's more important. Who do you think is the most famous right now in our country? Famous? In which field? In your field. In my field? Entertainment field. Okay. I don't know, there are so many famous. Singers, I don't know, Mika, Himesh Reshammiya, there are so many, Shreya Ghoshal of course. If I'm talking about actors, of course all three cons, and not only, because I see the new generation is coming with the power, and they are very very talented, and it's beautiful to see so much talent and so much passion. Names. I don't know. Alia. She's very talented. Rabir. There are many, many talented. Thank you so very much. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Hello. Yeah, pal. Next.
अभी इस तरफ देखिए. हाँ जी कहिए. बहुत एक्साइटेड हूँ. आई थिंक मेरे लिए पहली बार ही है कि मैं इतने सारे लोगों के साथ एक ही जगह पर एक साथ होंगी. आई थिंक माई इवनिंग हैज स्टार्टेड रियली वेल. पहले तो मैं राज से मिली जो मेरे शादी में ज़रूर आने के कोस्टार हैं. आफ्टर दैट आई हैड द अपॉर्चुनिटी टू स्टैंड विद दीपिका पाडुकोन. सो फॉर मी दैट वाज माई इवनिंग हैज स्टार्टेड ब्यूटिफुली एंड आई एम वेरी हैप्पी. फेम ऐसे नहीं बोलूँगी बट बहुत इंपॉर्टेंट होता है. इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. आई थिंक दैट समथिंग दैट वी रियली वर्क टूवर्ड्स एज एक्टर्स. वो एक मोटिव रहता है फेम आपके लिए. हाउ डू आई पुट इट, वो आपके लिए एक जरिया बन जाता है कि आप बेहतर करो, ज़्यादा लोगों की दुनिया में आप अपनी एक जगह बनाओ. आई थिंक वो एक बहुत बहुत ही ज़रूरी पहलू होता है. हाँ जी. मैंने अभी उसी का जवाब दिया. ऑफकोर्स इट्स नेसेसरी. आई थिंक जो कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है वो शायद समझ नहीं पाए हैं कि उसका इम्पैक्ट कितना होता है हमारी लाइफ पे. लेकिन मुझे ज़रूरी लगता है. थैंक यू. थैंक्स सो मच. बाय बाय.